अस्सलाम वालेकुम वीरो की हाल है तबीयत से ठीक है सर वी ठीक है वीरो वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल अमजद ट्रैक्टर मोटर से वीरो आपका वीर अमजद अपने मेरा मसला है जी 385 मॉडल 2024 का है 450 घंटा चल रहा है जे ते टोटल जनवन है जे कागज़ मौके पर क्लियर है गया तो होक तो नंबर लगा जी बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो करना स्टार्ट मुकम्मल इन्फॉर्मेशन तमाम फिर शेयर करता हूँ वीरो 26 मॉडल है 385 तो एन दी राइट साइड कंडीशन वेख सकते हो 450 घंटा जनवन चलिया जे खब्बी साइड मतलब लैफ्ट साइड का टूब की कंडीशन वगैरह डीजल पंप तक बंद चाबी तक नहीं लगी 0 मीटर ट्रैक्टर है वीरो तो यह माड़ी गार्ड की कंडीशन वगैरह वेख सकते हो पैंथर टायरों च है जी बाकी चेसी चैम्बर वगैरह वेख सकते हो ब्लॉक वगैरह की कंडीशन सूरत थोड़े सामने लैफ्ट साइड का मिरगार्ड आ गया जी टायर पैंथर दे चेक करो 15 ने ट्रैक्टर के टायर है ने राइट साइड की ट्यूब आ गई दूसरा टायर आ गया तो मेरे जो सवेर में चाहिए रब्ता करें ठीक है तो इंशाल्लाह ट्रैक्टर लेकर देंगे वीरो ट्रैक्टर की लोकेशन पाक पतन तो भी 5 किलोमीटर साइड से आ ठीक है तो बाकी तुहानू पता है अपने कोल ट्रैक्टर हर थां अवेलेबल होंगे ने हर मॉडल अवेलेबल होंगे है ठीक है 60 85 85 रूसी कोई भी ट्रैक्टर लेना हो मेरा रब्ता किया करो मेरा नंबर मैं अपना नंबर दे देंगा ये 450 चल रहा बैंक का ट्रैक्टर है तो कागज़ क्लीयर मिलेंगे इंशाल्लाह हुक लगी है तो बाकी सूरत तुसा वेख ली होनी इन्नी फिर वो मालिक डिमांड करता पिया 34 लाख का फाइनल आंदा कि मौके और खर्चा पानी छड़ देगा ठीक है तो लोकेशन इनकी पाकपंद भी 5 किलोमीटर साइड से अगर तुम भी अपने ट्रैक्टर की वीडियो फार सेल करना चाहते हो ट्रैक्टर फार सेल करना चाहते हो या वीडियो फार सेल लगाना चाहते हो मेरा नंबर नोट कर लो 0306 1957 660 इस नंबर पर वीडियो बना के सेंड कर देनी इंशाल्लाह थोड़ा पता है कि थोड़ा भी कमीशन जनटी का काम करता तो इंशाल्लाह फार सेल पर भी ला देंगे तो इंशाल्लाह विका भी देंगे ठीक है तो बाकी 24 मॉडल है अपने को इस टाइम 260 खड़े ने तकरीबन 6-7 ट्रैक्टर 260 खड़े ने 20 खड़ा है 21 खड़ा है 260 तो 13 14 15 16 17 मॉडल तक 18 मॉडल तक ट्रैक्टर खड़े ने 19 मॉडल भी खड़ा है तो 85 खड़े ने 4-5 तो मैसी काफ़ी सारे खड़े ने हर मॉडल की मैसी खड़ा है तो बाकी लव हो गया अपने भाई को लाजमी सपोर्ट करें मिलते हैं इंशाल्लाह वीडियो अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद।